यदि आप बहुत ज़्यादा सूखी खांसी से परेशान हैं, ऐसा लग रहा है जैसे कोई आरी से बोर्ड को काट रहा, इस तरह का दर्द है, बहुत ही सूखी खांसी है और म्यूकस बिल्कुल भी नहीं है, जो कि बोलने से, गाना गाने से, ठंडी हवा से, मीठा खाने से बढ़ जाती है या फिर स्मोकिंग से बढ़ रही है, तो ऐसे केसेस के लिए स्पॉन्जिया टोस्टा का रिजल्ट बहुत अच्छा है। ऐसे नॉलेजेबल वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। एफबी और इंस्टा पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। थैंक यू।